वेलकम दोस्तों, आज आपको बताते हैं कि प्लेटिना 100 सीसी के इंजन के अंदर क्या आवाज़ थी। तो सबसे पहले बता दूं तो ये गाड़ी ऑयल उठा रही थी और हमने इसका हाफ इंजन खोला था, मगर हमने इसकी गाड़ी का साउंड पहले सुन चुके थे, तो हमने ये कंफर्म करना था इसमें प्रॉब्लम है क्या। तो भाई आपको बता दूँ कि इसके अंदर मेन जो बैरिंग है वो बिल्कुल डैमेज था। थोड़ा जूम करके दिखाना भाई, ये बिल्कुल डैमेज था और हमने इसको भी डालना है और कनेक्टिंग रोड को भी चेंज करना है। तो दोस्तों आपको हम मेन चैम्बर अनइंस्टॉल करके दिखाते हैं। तो ये हमारा जो मेन चैम्बर है ये है, और ये हमारा बैरिंग आप देख सकते हैं बैरिंग की कितनी बुरी हालत हो चुकी है। ये बैरिंग देख सकते हो आप, कितना बुरी हालत है बैरिंग की। तो भैया यही इसके अंदर प्रॉब्लम थी और हम इस इंजन के अंदर ये सारी चीज़ें इंस्टॉल करेंगे, क्योंकि इसके अंदर क्रैंक का भी साउंड आप देख सकते हैं, क्रैंक का भी साउंड है। और ये हमारा गेयर बक्सा है, ये हमारी दोनों पिनें हैं, सेलेक्टर पिन दोनों मेन चैम्बर के अंदर गेयर बक्सा फिट है। तो आपको बता दूं भैया कि जब भी आप इसको खुलवाएं तो इन सारी चीज़ों को ज़रूर चेक करें। एक इस चीज़ का ध्यान रखना कि ये हमारा फर्स्ट गियर की जो गिरारी है, इसके अंदर ये बुश डलता है स्टील का। तो ये बुश अगर ख़त्म हो जाए, टूट जाए या नहीं मिले तो इसको ज़रूर डाल लें बनवा के, क्योंकि यही बुश जो है कि आपकी किक स्टार्टिंग के लिए काम आता है। और अगर ये बुश ख़त्म हो गया तो आपकी गाड़ी की किक प्रॉपरली नहीं लगेगी। ये हमारी आउटपुट शाफ्ट है, इनपुट शाफ्ट है सॉरी। और ये हमारे गियर की गिरारियाँ हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। ये हमारा गियर ड्राइवर है, ये हमारी आउटपुट शाफ्ट है। और ये आउटपुट शाफ्ट के अंदर जो स्पॉकेट होती है उसके अंदर जो बुश होता है वो है ये बुश। तो ये बुश भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ आपको बता तो शायद किसी को ना पता हो कि इस बुश के अंदर एक रिंग लगती है, ये आप देख सकते हो ये रिंग। तो आप जब भी इंजन का काम करें या आपकी गाड़ी के अंदर ऑयल निकले तो आपको ये रिंग ज़रूर चेंज करवा देनी है। और ये आप ज़रूरी नहीं कि इंजन के अंदर से खुलती है, इंजन के बाहर से निकल सकती है। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको दिख रहा है एक खाँचा, बिल्कुल एक खाँचा दिख रहा होगा आपको, इस खाँचे के अंदर ही ये रिंग सेट होती है। धन्यवाद भैया।